हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आप सबको मेरे चैनल पर वेलकम। मेरी तबीयत आज बिल्कुल भी ठीक नहीं है। गला बैठा हुआ है, सर्दी पूरा नाक जकड़ कर बैठी है। मैं सुबह से उठ भी नहीं पा रही हूँ। आज का दिन कैसे मैनेज हुआ है कुछ पता भी नहीं है। और आज सुबह उसका एग्ज़ाम्स भी ख़त्म हो गए हैं। बहुत मतलब एनर्जी इकट्ठा कर कर अब आई हूँ थोड़ा सा कुछ खाना बनाने के लिए, क्योंकि कुछ खाने का भूख तो लग रहा है पर खाने के लिए कुछ है नहीं। उससे मैंने नूडल्स बना के दे दिया था आज। तो मैं आज टमाटर डोसा बनाने के लिए राइस को भिगो कर रखा था। अभी उसमें 2-3 टमाटर और ग्रीन चिली डालकर उसे पीस लूँगी। उसे डोसे की तरह बनाऊंगा और कोकोनट चटनी भी बनाऊंगी। तो आज देखिए इस तरह मेरा दिन कैसे गुजरता है।